नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ भावेश प्रजापति। भावेश टेक्निकल में आपका स्वागत है। तो आज हमारे पास है ओरिएंट कंपनी का 48 साइज है। ओरिएंट कंपनी है और ओरिएंट कंपनी का सीलिंग फैन। तो उसमें प्रॉब्लम आ रहा है कि ये आवाज़ बहुत करता है और पूरी तरह से जाम है। तो ये जाम क्यों है और ऐसे आपका अगर फैन जाम हो जाता है तो उसको कैसे रिपेयर करना है और क्या प्रॉब्लम है वो आज मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। ठीक है, कैसे सॉल्व करना, आप घर के घर फैन को कैसे रिपेयर कर सकते हैं, उसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। उसमें कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। उसमें जो बेरिंग लगता है तो 99% बेरिंग ही प्रॉब्लम आता है। बेरिंग का जो अंदर का जो ग्रीस रहता है वो सूख जाता है धीरे धीरे हीटिंग की वजह से, और फिर वो हीटिंग की वजह से पूरा जो है ये जल जाता है, सूख जाता है। फिर उसके बाद अंदर जो बेरिंग जो रहता है वो घिसना चालू कर देता है, फिर वो आवाज़ करता है। कभी कभी वो बेरिंग जाम होने से शाफ्टिंग जो रहता है रॉड उसको भी कट कर देता है। तो ये इसमें है प्रॉब्लम। तो मैं अभी आपको इसको कैसे बेरिंग चेंज करना है और फिर बाद में उसके बाद कैसे इसको उसका प्रॉब्लम सॉल्व होता है वो मैं डायरेक्ट आपको दिखाऊंगा वीडियो के माध्यम से। आप घर के घर इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो चलो मैं स्टार्ट करता हूँ वीडियो। तो दोस्तों ये जो फैन है ओरिएंट का, पहले अपन उसको यहाँ से कैपेसिटर निकालेंगे। कैपेसिटर निकाल दिया मैंने साइड में। फिर इसका जो बॉडी है उसका 3 स्क्रू आता है, 1 2 और यहाँ पे 3। ये मैंने खोल के रखा है पहले से, वो मैं आपको खोल के दिखा दूँ। ये देखो ये बॉडी खोलने के बाद ये जो है ना स्क्रू थोड़ा सा टाइट रहता है, इसको आप आसानी से खोल सकते हैं। स्क्रू ड्राइवर रहेगा ये हमने खोल दिया है। 3 स्क्रू, इसके 3 स्क्रू है। पॉइंट 5 का कैपेसिटर 3.15 का लगा हुआ है उसमें। ये वाला थोड़ा स्पीड बढ़ाने के लिए 3.15 लगाते लोग। एक्चुअली उसमें 2.5 का ही लगता है सीलिंग फैन में, पर जब वो बेरिंग जाम हो जाता है, स्पीड स्लो हो जाती है, तो 3.15 का लोग लगा लेते हैं, पर उससे फ़ायदा नहीं है, हीट होता है। ओके, अभी ये इसका बैक साइड है, ये इसको निकालना पड़ेगा। ये रोटर है,
ये निकल रहा है। बड़ी आसानी से सावधानी से निकालने हैं, नहीं तो इसमें क्या है, वाइंडिंग शॉर्ट हो सकता है। अगर वाइंडिंग ब्रेक हो गया तो फिर वाइंडिंग करना पड़ेगा आपको। ये देखो, तो ये इसमें बेयरिंग नहीं है, बूश है। ओल्ड वाला जो फैन आता है ना ओरिएंट का, उसमें बूश नीचे की तरफ जो है बूश आता है यहाँ पे। तो ये बूश में थोड़ा जाम हो गया था, ठीक है, तो थोड़ा ग्रीसिंग ऑयल करना पड़ेगा इसको। और ये है इसका रिंग, ये वाला ऊपर वाला फ्री है। ये देखिए थोड़ा सा आवाज़ आ रहा है और चलता है वो, ठीक है। ये देखो ऐसा पेपर निकल जाता है, ये प्रॉब्लम आ जाता है। थोड़ा सा ग्रीस, पहले ऑयल डाल देता हूँ। मेरी ऑयल डाला थोड़ा सा और ग्रीस भर देता हूँ उसमें, उससे स्मूथ हो जाएगा। ये लगाने के बाद इसको ऐसा इससे क्या है, एकदम स्मूथ हो जाएगा। और ये जो साफ्टिंग है, देखो इस पे भी थोड़ा लग, नहीं है। आप आसानी से रिपेयर घर पे कर सकते हैं। ये वापस वही 3 स्क्रू फिट करना है। बोला था 2 बेरिंग आता है, लेकिन इसमें बेरिंग नहीं है। ओरिएंट का जो पंखा है, ओल्ड वाले में नीचे की तरफ बूश आता है, ऊपर की तरफ एक बेरिंग आता है। तो इसमें नहीं है बेरिंग, इसमें बूश था। तो बूश में क्या है, बेसिकली वो जाम हो जाता है। तो थोड़ा ऑयल और ग्रीस कर देंगे तो वापस पहले के जैसा काम करना चालू हो जाता है। अभी देखिए ये मैंने इसको फिटिंग कर रहे, ये देखो ये फिटिंग हो गया है। ये देखो अभी पहले घूम रहा नहीं था, अभी स्मूथली घूम रहा है। ये अभी तैयार हो गया है। अभी मैं इसको कैपेसिटर लगा के देखता हूँ चलता कि नहीं।
कैपेसिटर फिट कर दिया है। फिर इसके बाद इसका तीन वायर है, तो एक कॉमन है और एक रनिंग और लेफ्ट है, रनिंग और स्टार्टिंग। तो ये अपना कटिंग हो गया। इसका जो कनेक्शन है अच्छी तरह से कर देंगे। ये सीरीज का वायर है। एकदम रेडी हो गया। ठीक है, घूम रहा है। ओके दोस्तों, थोड़ा वीडियो बड़ा होता है, लेकिन एक एक चीज़ आपको जानकारी व्यवस्थित मिल जाती है। इसको समझने के लिए आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। तो छोटी छोटी चीज़ें हैं कैसा है, तो सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। तो आगे से आप घर पे अपना ऐसा नॉर्मल काम रहेगा तो कर सकते हैं। अभी इसमें तो कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं था। अगर ज़रूरत पड़ता था हमको बेयरिंग भी चेंज करना पड़ता था, तो इसमें बेयरिंग का तो कोई प्रॉब्लम नहीं था। तो ये देखिए, इसका आवाज़ वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ठीक है, ये अभी ओके हो गया।